सोचो, आपको अचानक सांस लेने में तकलीफ हो और आप बस इग्नोर कर दो। ये हो सकता है लंग्स इन्फेक्शन, अस्थमा या दिल की बीमारी का पहला सिग्नल। और हम अक्सर सोच लेते हैं बस थोड़ी सी ही तो तकलीफ है, ठीक हो जाएगा। पर इसी छोटी सी गलती से बड़ी बीमारी पकड़ लेती है। एक सिंपल टेस्ट करो, गहरी सांस लो और 10 सेकंड रोको। अगर सीने में दर्द ज्यादा घुटन महसूस हो, तुरंत डॉक्टर को दिखाओ। अपनी सांस को एक लाइक दो और हेल्थ के ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। शेयर करो ताकि सब समझ सके।